जो वहाँ पर देख सकते हो एक बंदा जा रहा है ट्रेन की पटरी पर, चलो उस पर प्रैंक करते कुछ खतरनाक वाला। हम क्या करने वाले, उसके पीछे जाकर इस भोंपू को बजाने वाले, उसको शक बुझाएगा, पीछे से ट्रेन आ रहा है, क्रेजी सीन होने वाला, क्रेजी रिएक्शन भी होने वाला है उसका। तो आओ चुपके से आओ। वहाँ पर 3 जना जा रहे हैं ट्रेन का पटरी पर, चलो अब इस पर भी प्रैंक करते थे। ये रहा भोंपू, चुपके से आओ यहाँ पर। लोग को ट्राई करते हैं, आओ यहाँ पर।